इतनी सख्त बारिश आई है, अगर पानी लगाएं उस पानी से ये नहीं गिरती। बारिश और हवा कटी थी ना, इसलिए ये काफ़ी नुकसान हो गया है। कितने बादल आए हुए हैं, मौसम वीआईपी और आज मूड भी वीआईपी लग रहे हैं। भैंसे गायें घर में फ्राई करेंगे और ये 2 रेड़ियाँ जा रही हैं। हुए दोस्तों, इधर नुकसान हो गया, इधर दीवारें वगैरह गिर गई हैं। यहाँ तो ज़्यादा बारिश आने की वजह से ये देखना गड़े पड़ गए हैं। यहाँ पे मिट्टी डाली थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत होंगे। दोस्तों, मेरा नाम है मुजाहिद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुजाहिद ऑफिशियल व्लॉग्स। और रात बहुत खूब बारिश आई थी। रात इतनी तूफ़ानी बारिश थी, मैं आपको क्या बताऊँ। बारिश थी, बारिश के साथ हवा, बहुत तेज़ हवा थी यार। और बादल इस तरह गरजे हैं कि यार खौफ आता था और डर लग रहा था। रात भाई नींद भी नहीं आई, इतनी बारिश आई है। और पीछे आप देख रहे हो, ये मकई बीजी हुई थी और मकई सारी लेट गई है, सारी ख़राब हो गई है। ये देखो, काफ़ी नुकसान हो गया यार इनका। ये खड़ी थी, इतनी सख्त बारिश आई है, अगर पानी लगाएं उस पानी से ये नहीं गिरती। बारिश और हवा कटी थी ना, इसलिए ये काफ़ी नुकसान हो गया है। और ना आजकल ना मौसम ज़्यादा ख़राब हो गया, जैसे मौसम चेंज हो रहा है। पहले गर्मी थी, अब सर्दियाँ आ रही हैं और ठंडी ठंडी हवा चल रही हैं, बहुत सख्त ठंडी हवा चल रही है। और आवाम कुछ बीमार भी हो रही है, ज़ुकाम लग रहे हैं। और अब जा रहा हूँ गांव, वहाँ चल के देखता हूँ। अभी मेरी अब्बू से बात हुई है, अब वो कह रहा है कि उधर भी काफ़ी बारिश आई है और नुकसान भी काफ़ी हो गया है। और इधर हुए हैं तो उधर भी होंगे। वो उधर तो भाई ओपन माहौल है, ओपन माहौल में तो वैसे भी ज़्यादा नुकसान होते हैं। और गांव के कच्चे मकान होते हैं और वो तो भाई जल्दी गिर जाते हैं। और वहाँ चल के देखते हैं क्या हिसाब किताब है। और अब वीडियो के साथ साथ रहना, वीडियो को स्किप नहीं करना। और जिस भाई ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर, लाइक करो, शेयर करें। और चलते हैं। ये सामने बाग है और यहाँ पे तो काफ़ी फल लगा हुआ है और कुछ गिर भी गया है। ये है मौसमी माल्टे, ग्रे फ्रूट, ज़बरदस्त है यार। ये पत्तों का कलर भी सब्ज़ है और जो फल लगा हुआ वो भी सब्ज़ है और दिखाई भी नहीं दे रहा। आपको मौसम की अपडेट दे लूँ, ये देखिए कितने बादल आए हुए हैं, ऐसे लगता है कि अभी बारिश आएगी। और आज तो खूब इंजॉय वाला मौसम बना हुआ है। आज तो घूमने फिरने वाला मौसम है। आज तो वहाँ मौजें करेगी, पार्कों में जाएगी, एंजॉय करेगी। वैसे भी इन मौसम में एंजॉय करना चाहिए। गर्मी तो भाई, गर्मी में तो एंजॉय हो नहीं सकता। गर्मी तो भाई बहुत मुश्किल में घुमा फिरा जाता है। दोस्तों, अभी रंग लिया है, ये है, ये डबल हैं वो चूने के और ये गिल्लू है। गिल्लू चेक कराता हूँ, ये गिल्लू है, बहुत सख्त पकड़ है इसकी और ये मस्टोन वालों का मैंने पेंट लिया है। ये दरवाज़ों और विंडो को करना है। और ये है फोम, ये फोम के साथ दरवाज़ा और विंडो करेंगे। और मोटरसाइकिल को मारते हैं किक और चलते हैं घर। और आज की जो भी अपडेट होगी आपके साथ शेयर करूँगा। जो आज की वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है और वीडियो को पूरा देखना और पूरा बात करना और वीडियो को स्किप नहीं करना। और चलते हैं घर। दोस्तों, ऊँट आए हुए हैं माशाल्लाह। मौसम वीआईपी और आज मूड भी वीआईपी लग रहे हैं। लाइन और कतार में आ रहे हैं, जा रहे हैं। हद तेरी खैर, कितने प्यारे लग रहे हैं यार। ये भैंस वाले जा रहे हैं, भैंसें गायें माशाल्लाह कितनी प्यारी लग रही हैं। ये है गांव का माहौल, देहाती माहौल, मज़े माहौल। ये भेड़े रंग की हुई हैं, वाह जी वाह। और इधर भाई लकड़ियाँ काट रहा है, ये बकरियाँ खिला, ये भेड़ों को खिला रहा है। जी जी, खाएं खाएं खाएं। इसे ना सराइकी में आग कहते हैं, अकड़ा। ये होता भी बहुत कड़वा है। ये भेड़ें खाई जा रही हैं, पता नहीं किस तरह खा रही हैं यार आजकल चारे की बहुत कमी है ना। इस साइड देखना, कोई चीज़ भी नहीं बीजी। गॉड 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 जैसे गॉड, वैसे सूंघी जा रही हैं, खाती नहीं है। ये बैटरी वाले हैं ये। दोस्तों, बारिश बहुत ज़्यादा आई हैं और सारे भाई ये मट्टी घर में फ्राई करेंगे। और ये 2 रेड़ियाँ जा रही हैं। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है और लगता है और भी बारिश आएगी। देखो, ये बैर रेडी वाले भी अपना रुपये के लिए लगे हुए हैं। ये देखें दोस्तों, काफ़ी बारिश आई है, पानी खड़ा हो गया है। अभी तो मैं आगे जा रहा हूँ, आगे देखते हैं आगे क्या हिसाब किताब है। हुए दोस्तों, इधर नुकसान हो गया, इधर दीवारें वगैरह गिर गई हैं। यहाँ पे हैं कच्चे मकान। मैंने आपको कहा था ना कि गांव में कच्चे होते हैं कच्चे मकान, उधर ना गिर जाते हैं। ये बारिश और ठंडी हवा और ये तेज़ हवा आई थी ना, बारिश और तेज़ हवा आई थी, उसकी वजह से ये गिर गए हैं। काफ़ी नुकसान हो गया इन बेचारों का। दोस्तों, ज़्यादा बारिश आने की वजह से ये देखना गड़े पड़ गए हैं। यहाँ पे मिट्टी डाली थी और मिट्टी नीचे चली गई है, ये देखो। और इस जगह पे और भी इन्होंने मिट्टी डाल दी है, यहाँ पे काफ़ी गड्ढे थे। ये देखो, ये तो भाई सारी सड़क ख़राब हो गई है। अभी तो कह रहे हैं और भी बारिश आनी है, तूफ़ानी।
तेज़ साला बारी बारी, अल्लाह माफ़ करे यार, ऐसा ना हो। इधर चाचू ये गंदम डाल रहे हैं, देखना रात बारिश ज़्यादा आई है और पानी खड़ा हुआ है। उसने कहा है कि इसने सोचो कि ना कोई बीज वगैरह ही डाल देते हैं, ये रहता गंदम वगैरह डाल रहे हैं। पहले ज़मीन की तैयारी 2-3 दिन से हो रही है और इधर ये गंदम बीज रहे हैं। टाइम से ही गाड़ चाचा गाड़। ये देखे दोस्तों, 2 दिन पहले ज़मीन की तैयारी की थी। यहाँ पे तो भाई पानी काफ़ी खड़ा हुआ है। ये देख, कहीं कहीं ज़्यादा बारिश आई है, कहीं थोड़ी थोड़ी। चलो इनकी जो ज़मीन तो ज़बरदस्त हो गई है ना, और अब जो चीज़ भी बीजेंगे और उसकी औसत भी काफ़ी ज़्यादा होगी और इनको नफ़ा होगा माशाल्लाह। वेलकम बैक व्यूअर्स। आधा घंटा लगने के बाद पहुंच आया हूँ घर। यहाँ तो भाई खूब बारिश आई थी और काफ़ी पानी खड़ा हो गया और गड्ढे बन गए हैं और काफ़ी नुकसान भी हो गया है। किनकी दीवारें मकान गिर गए हैं, अल्लाह माफ़ करे। और अभी तो और भी कह रहे हैं कि बारिश की परेशानी है, अल्लाह खैर करना आए। और इधर देखना सारा चिकन मचा हुआ है और बकरियां खड़ी हुई हैं रात से और बैठ भी नहीं रही। ये बेचारी खड़ी हुई हैं, ना ही खुशी से ये चारा खा रही हैं, सुकून से खड़ी हुई हैं, भूखी हैं बेचारी। ये तो भाई अलग ज्वार खाई जा रही है। ये लाडली है ना, जो छोटे होते हैं वो लाडले होते हैं। ये बकरा भी ऐसे ही खड़ा हो जाएगा, ये भी नहीं खा रहा। वेलकम बैक व्यूअर्स। घर से होकर सीधा आ गए ड्यूटी पर और आप भी कहते होगे ये भी वीडियो का एंड है, दफ्तर आगे ही करता है। दरअसल ना ड्यूटी होती है, ड्यूटी से ज़रा भी लेट नहीं हो सकते। और आज मैं वैसे भी लेट ही चला था घर से, और शहर वाले घर से, और सीधा गया हूँ गाँव। वहाँ गया हूँ पहले रंग लेकर गया था और रंग वाक में बनाया है और विंडो को रंग किया है। रंग करते करते वो टाइम हो गया था काफ़ी। अचानक मैंने देखा था, मैंने टाइम तो देखो क्या हो गया। देखा था तो 1 बज गया था। वो मैंने कहा ड्यूटी का टाइम हो गया और मैंने मोटरसाइकिल किक मारी और सीधा आया हूँ घर और यूनिफॉर्म पहन कर सीधा दफ्तर ही आ गया हूँ। और ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी और करते इस वीडियो के अंत तक चलिए अल्लाह हाफिज़।